हेलो हाय फ्रेंड, मैं आज आपको बताऊंगा आहूजा 80 वाट एम्पलीफायर में कौन कौन से पार्ट यूज़ होते हैं। ये एम्पलीफायर मैंने रिपेयरिंग के लिए खोल के रखा हुआ है। ये आप देख सकते हैं 80 वाट का एम्पलीफायर है। एम्पलीफायर चालू है, पावर ऑन है, इसमें एलईडी ग्लो कर रहा है। अब अपन देखते हैं कि बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारे मैकेनिक या और कोई बंधु एम्पलीफायर खोल के देखते हैं या सुधर उसको रिपेयरिंग करने के लिए सोचते हैं, तो बहुत से ऐसे पार्ट उसमें मिस हो जाते हैं कि वो उनका सॉल्यूशन ढूंढ नहीं पाते। जैसे कि कभी कभी कैपेसिटर, देखिए इधर से ये डायोड लगे हुए हैं, डीसी वाट से ऑपरेटिंग करने के लिए डायोड लगे हुए हैं। ये मैंने यहाँ पे अपने को 10 एम्पियर का डायोड चाहिए था, तो ये बाकी ब्रिज बना के मैंने कर लिया है। अभी मेरे पास उपलब्ध नहीं है, इसलिए अपन देखते हैं कि कैपेसिटर कभी ये ब्लॉक हो जाते हैं, तो इनका आप कैसे पता करेंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें 25 वाट और 4007 यूएफ का लगा हुआ, ठीक से देख नहीं पा रहे हैं, एक मिनट आपको बताता हूँ। ये देखिए 25 वाट 4700 यूएफ लगा, ठीक है। एक और ये 25 वाट 2200 यूएफ का लगा हुआ, ये दोनों सेम है, ये एक अलग पार्ट है। देखते उसके बाद देखते हैं कि कभी कभी इसमें ऐसे रेसिस्टेंस खराब हो जाते हैं जिनकी वैल्यू हमें पता नहीं होती। अधिकांश इस प्लेट में ज़्यादा से ज़्यादा अधिकतर देखा जाता है कि जो ट्रांजिस्टर से जो रिटर्न आता है, जो इन वालों में होते हैं, वो वाले रेसिस्टेंस मिस होते हैं। जैसे आप देख लीजिए, ये 10 ओम लिखा है, ये 10 ओम का नहीं है। आप कलर कोड देख लीजिए बस, इसमें ग्रीन, ब्लू और ब्राउन दे रखा है, ठीक है। इसकी वैल्यू मेजरमेंट करेंगे तो अप्रोक्सीमेट आप कार्ड में देख लीजिएगा, मुझे भी ध्यान नहीं है। ये डायोड लगा हुआ है। उसके बाद ये आईसी, ये 3055 लगी हुई है। आप यहाँ पे 4007 भी लगा सकते हैं, 6292 भी लगा सकते हैं, बहुत सारी ऐसी मिल जाएगी आपको। आप और प्लेट में जो भी कोई रेसिस्टेंस लगे हुए हैं, आप उनको सभी को भी देख सकते हैं। दोस्तों, आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि मैं अच्छे से अच्छे और वीडियो बना सकूं और आप लोगों को बता सकूं। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे ये इस मशीन में ट्रांजिस्टर लगे हुए थे। ट्रांजिस्टर की जगह मैंने इसमें ये मॉसफेट लगा रखा है, 5200 मॉसफेट लगा रखा है, 5200 इसमें आप देख लीजिए। और एक तरफ अभी भी मैंने ट्रांजिस्टर ही लगा रखा है, ये देख लीजिए। तो आप ट्रांजिस्टर की जगह पे ये भी लगा सकते हैं, मॉसफेट भी, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वैसे भी ट्रांजिस्टर अब बहुत महंगे हो गए हैं। बेल कंपनी भी सुना है कि बनाना बंद कर दिए हैं, उपलब्ध नहीं हो पाते हैं, कॉस्टली हो गए हैं। तो आपको ये बाजार में 60 से 70 रुपये में आसानी से मॉसफेट मिल जाएगा। और ट्रांजिस्टर लेने जाएंगे तो आपको 100 रुपये 110 रुपये में अवेलेबल होगा, अच्छा वाला। ठीक है, तो मित्रों आज के लिए इतना ही। अगली मशीन लेके आपके पास फिर आएंगे। बाय।